डब्बे के अंदर डालेंगे, वो तूड़ी पड़ी है उस साइड, और डालकर गौशाला के अंदर लेकर जाएंगे। तो दोस्तों मैं और आगे दोनों भाई हम गौशाला के अंदर तूड़ी खाली करने के लिए। पीछे पोस्टर देखो किस चीज़ का लगा हुआ है। ये गौशाला का ऑफिस है, ये मंदिर है, और ये सामने दान पात्र है। और यहाँ गौओं की जो गौ बीमार हो जाती है उन्हें तैयार किया जाता है। ये है